बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू अलीज़े कुकिंग चैनल। आज की हमारी बहुत ही मज़ेदार और लजीज रेसिपी है चना करी। मसाले वाले चने या मसालेदार चने। सबसे पहले आधा किलो चनों को 1 खाने का चम्मच नमक डाल के रात को भिगो दें। पकाने से पहले 2 से 3 दफ़ा पानी से अच्छी तरह धो लें। कुकर में चने, 1 खाने का चम्मच नमक, 4 गिलास पानी के डाल के प्रेशर कुकर को बंद कर दें। 20 मिनट सीटी लगाएंगे। 20 मिनट के बाद चूल्हे को बंद कर दें और स्टीम ख़त्म होने पर खोल लें। चने बहुत अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। चनों को साइड पे रख देंगे और अब हम चनों के लिए मसाला तैयार करेंगे। सबसे पहले फ्लेम को ऑन किया है और पतीले में डालेंगे 3 खाने के चम्मच ऑयल। 2 रफली कटे प्याज डालकर 2 मिनट पकाएं। दो मिनट के बाद प्याज सॉफ्ट हो गए हैं। 2 टमाटर, 3 सब्ज़ मिर्चें रफली कटी हुई शामिल करके 2 मिनट मज़ीद पकाएं कि टमाटर भी थोड़े से सॉफ्ट हो जाएं। टमाटर सॉफ्ट हो गए हैं। चूल्हे को बंद कर दें और ठंडा होने पर इन्हें ग्राइंडर में डाल के अच्छी तरह ग्राइंड कर लें। फ्लेम को ऑन करेंगे और पतीले में डालेंगे आधा कप ऑयल। ऑयल आप अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। 1 खाने का चम्मच सफ़ेद ज़ीरा डाल के 1 मिनट पकाएं। ज़ीरे का कलर जैसे ही लाइट गोल्डन हो, आप इसमें लाल मिर्च 1.5 चाय का चम्मच, लाल मिर्च आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। पीसा धनिया 1 चाय का चम्मच, हल्दी आधा चाय का चम्मच डालकर मिक्स करें और साथ ही इसमें ग्राइंड किया हुआ टमाटर और प्याज का पेस्ट शामिल करके अच्छी तरह मिक्स करें। एक मिनट के बाद 1 चाय का चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालें और मसाले को अच्छी तरह भून लें। मसाले को मैंने 5 मिनट अच्छी तरह भूनना है। मसाले ने ऑयल छोड़ दिया है। आप इसमें चने डाल दें। 1 कप पानी डालें, ढक्कन दे दें और दरमियानी हल्की आंच पर 10 मिनट पकाएं। 10 मिनट के बाद सब्ज़ धनिया हस्बे ज़रूरत, गरम मसाला पाउडर आधा चाय का चम्मच डालकर मिक्स करें। ढक्कन दे दें, आंच हल्की कर दें और 2 मिनट दम पर रख दें। 2 मिनट के बाद चूल्हे को बंद कर दें। हमारी आज की बहुत ही मज़ेदार और लजीज रेसिपी चना करी या मसाले वाले चने तैयार हैं। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना। रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, ट्राई करें तो कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।